और तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए सबसे पहले लेटेस्ट MIUI अपडेट्स के वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों काफ़ी जगह पर मैंने ऐसे देखा है कि किसका क्या सॉल्यूशन रहेगा अपने स्पीकर में से जो लो साउंड आती है। तो मुझे कुछ भी स्पेशल यहाँ पर मिला नहीं है, सब एक ही चीज़ बोल रहे हैं जो कि सक्सेस नहीं है, किसी भी फ़ोन में सक्सेस नहीं है। तो इसका सॉल्यूशन मैंने खुद नहीं ढूंढा है। तो आप पहले इसके एक बार ऑडियो सुन लीजिए कि अभी कैसी आ रही है। तो साउंड यहाँ पर मेरे मोबाइल में पहले से ज़्यादा इम्प्रूव हो चुका है क्योंकि मैंने जो है इसके मोबाइल की डस्ट यहाँ पर साफ़ कर दी है। तो अब आपको कैसे करना है, अगर आपके फ़ोन में भी यहाँ पर लो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है कि इक्विपमेंट है जो कि आपको मोबाइल एसेसरीज़ पे या किसी भी आपके फ्रेंड से आप बोरो कर सकते हैं, और उसको आपको क्या करना है, आपके बैक कवर को निकालना है और स्पीकर में से जो भी डस्ट है उसे आपको निकालनी है इस इक्विपमेंट की हेल्प से। तो ये जो है डस्ट ये कैसे आ जाता है, जब अपन अपने पॉकेट में रखते हैं मोबाइल को तो ये जो है डस्ट थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पर ज़्यादा जमा हो जाता है, जिसके कारण जो है यहाँ पर आपको लो साउंड मिलता है। तो आपको इसे एक एक डॉट में से यहाँ पर साफ़ कर लेना है। ये फ़ोन में किसी भी फ़ोन में हो सकती है प्रॉब्लम्स, तो आपको ऐसे यहाँ से डस्ट साफ़ कर लेना है। मेरे उसमें डस्ट पहले से ही मैं निकाल चुका हूँ, इसलिए आपको यहाँ पर डस्ट दिख नहीं रही है, किंतु मैंने जब पहली बार किया था तो डस्ट काफ़ी थी। अब आप सुनेंगे तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर साउंड आपको मिलेगा। तो बस यही था इसका सॉल्यूशन। और आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो सॉल्यूशंस आपको मिल चुका हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। ये प्रॉब्लम आपको किसी भी फ़ोन में मिल जाती है तो आपको इस तरह से ही सॉल्यूशन आप लोगों को मिल चुका हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, और अगर कुछ भी क्वेश्चन पूछना है तो इंस्टा पर आप मुझसे पूछ सकते हैं।